भाई अंग्रेजी आती है क्या? हाँ, हमारी मातृभाषा इंग्लिश है। अभी जरा यूपी से हो क्या? हाँ भाई यूपी से तो हैं, लेकिन अंग्रेजी का मतलब समझते हो? नहीं, समझा दो भाई। अंग्रेजी ए फॉर एप्पल से शुरू होती है और जेड फॉर जेब्रा जानवर बना के छोड़ती है, और हमारी मातृभाषा हिंदी है। आप फॉर अनपढ़ से शुरू होती है और ज्ञान फॉर ज्ञानी बना के छोड़ती है। सही।